Hello, it's Dhruv's learning book, and today we are going to learn alphabets with phonics sound. So let's get started. A, B, B, C, K, D. Wait, D, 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 E, A, F, F, G, G, H, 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 H. हाँ वेरी गुड हा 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 करते हो आप ओके आई ई वेरी गुड के हियर के क एल ल वेरी गुड म एन न ओ ओ अरे क्यों नहीं पहुंचे हैं पी हाँ ये ओ है पी प ये ओ बेबी हाँ ओ ठीक है पापा ओ ठीक है क्यू क्व क्व हाँ आर र एस स we have reached here s s t t t baby u a v w w w x कैसे पढ़ते हैं मम्मा ओके ये y य z j j